सब लोग भी भाई अपना प्यार दिखाओ यार, सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, आप सभी से रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप लोगों का बस वही सपोर्ट हमको चाहिए। किसी का कुछ एक पैसा नहीं लगता है सब्सक्राइब करने में, सब लोग रिपेयर कराने आए यहाँ पर। देख सकते हैं यहाँ बाइक में थोड़ा सा काम कराना आज, जैसे आप देख सकते हैं खड़ी अपना। और ये कुछ दुकान है यहाँ पर ऑटो मैकेनिक। ये अपने अंकल जी है जो अपनी बाइक को रिपेयर करेंगे अभी। जरा पूछते हैं इनसे। तो अंकल जी भाई की बाइक को रिपेयर कर देख सकते हैं, ये इसको काम चल रहा है। ये भाई का तो गाइस इस बाइक में बैटरी नहीं है, बैटरी लगेगी। तो ये भाई ने ब्रेक टाइट कर दिया इसका। ये देखिए अंकल बैटरी इंस्टॉल कर रहे हैं इसके अंदर, जैसा कि देख सकते हैं। ये देखिए गाइस भैया यहाँ पर लगे पड़े हैं, बैटरी इंस्टॉल कर रहे बाइक के अंदर। जैसे लग जाते हैं तो आपको बताते हैं सच। तो गाइस ये देखो कितनी मेहनत कर रहे हैं। तो फाइनली गाइस बैटरी इंस्टॉल हो चुकी है, जैसा आप देखते हैं। अब अंकल इसमें हुड लगा रहे बाइक का। ये देखिए ये लग गया हुड, ये एक नट रह गया वो भी लगा रहे हैं। और ये भैया इसको चला के दिखाएंगे। कल महाराज जी किसी टाइम आ जाइए, फिर कल किसी टाइम में आ जाइए। ये देखिए कंप्लीट हो चुकी है बाइक बनकर, इसको चला के देखेंगे। ये देखिए अभी भैया इसको स्टार्ट करेंगे। ये हमारी बाइक हो गया रेडी। भैया कितने खुश है देख सकते हैं। तो फाइनली गाइस ये बाइक अब जा रही है। तो फाइनली गाइस ये बाइक जा रही है रिपेयर होके। हाँ बताओ। ये भैया देख रहे हैं वो ऐसे ऐसे परेशानी आ रही है, वो सही कर देगा। सही करानी पड़ेगी। ये तो चीज़ वही थी। तो फाइनली गाइस ये बाइक जा रही है। हम बाइक फाइनली हमारी रिपेयर हो रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये भाई रिपेयर कर रही है अपनी बाइक को। अब गाइस हमारी बाइक रिपेयर करा सकते हैं। ये हमारी बाइक तो फाइनली गाइस अपनी बाइक का काम शुरू हो चुका है, देख सकते हैं। तो गाइस जब तक आपका बाइक का काम चल रहा है अपना के लीजिए, हम कंप्लीट बाइक मंगवा देंगे। तो फाइनली गाइस हमारी बाइक रिपेयर हो चुकी है, देख सकते हो। ऐसा कि देखो टाइम हो चुका अपने को 7 बज चुके हैं, जैसे आप देख सकते हैं। तो ओके गाइस आज के लिए बस इतना ही। तो हम लोग जाते हैं घर।